Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, welcome back again. Our previous lecture was about the, we were discussing the phylogenetics and systematics. Moving on, here is the time to start with the molecular phylogenetics. So, aaj jo hamara lecture hai, isme aap ye do khoobsurat chehre dekh rahe hain. Both of these professors, they are expert in phylogeny or molecular phylogenetics, and thanks to them they have shared their presentation on this topic, and I want to acknowledge their contribution, and that's why I have put their pictures here to introduce you. Professor Tal Popko, he is PhD and professor at Tel Aviv University, Israel, and Professor Stewart, who is working at Department of Biological Sciences, University of Alabama, Sunny USA. They are expert, and many pictures I have copied from their presentation. So what we are going to learn today is from three sources. I mean, Professor Stewart, Professor Tal, and me. Okay, so they are also your teachers today. So, first thing we need to understand that why we want to construct the phylogenetic tree, why we want to perform. Of course, you already know, पिछले जो lectures की हर lecture की जो starting slide थी उसमें मैंने आपको show किया कि हम क्यों phylogenetic analysis करते हैं. We want to establish a relationship between the all species on earth which are present today. And not only that, we want to include the all species which are already dead. Okay, phylogenetic analysis, when we do phylogenetic analysis, the first component of the analysis is building a tree. Okay, to build a tree, we need to have data. Based on that data, we build that tree. Okay, how we build tree? There are different models, there are different techniques to build a tree, there are different algorithms. By models, I mean algorithms which work behind the tree building. Okay, like I mentioned, the first component is the choosing the data or having the data. So aapka jo data hai, agar wo sahi hai, wo correct hai, aapne usko, I mean, if you understand के tree का जो algorithm है वो कैसे काम करता है, तो आपको इस बात की clarity होगी कि जो data आप tree को देने जा रहे हैं वो सही है कि नहीं. अगर आप उसको गलत data होंगे देंगे, तो जो भी tool आप tree building में use कर रहे होंगे, हम आगे जाके इसको कोशिश करेंगे कि इसको देखें. वैसे tree बनाना इस course का हिस्सा नहीं है, लेकिन उसका tree की interpretation हमारा हिस्सा है, क्योंकि next semester में आपका एक course आ रहा है phylogenetic sequence alignment and phylogenetic analysis. तो उसमें आप ये जो हम आज लेक्चर पढ़ रहे हैं, इसका आप यूँ समझ लें कि इस लेक्चर का प्रैक्टिकल होगा वो कोर्स. उस पूरे कोर्स में आप सीक्वेंस अलाइनमेंट और फाइलोजेनेटिक ट्री बनाना सीखेंगे. मैं कोशिश करूँगा कि वो कोर्स आपका मैं लूँ. वैसे यूजली वो मैं नहीं लेता, लेकिन आई लाइक दैट कोर्स. ओके, तो हम इसमें यानी कि दो चीज़ें अभी मैंने बात की है. पहली चीज़ है डेटा, जिस डेटा की बुनियाद पर आप ट्री बिल्ड करेंगे. ठीक है, दूसरा, ट्री बिल्ड करने के लिए आप कौन सा टूल यूज़ करेंगे और उस टूल के पीछे प्रिंसिपल क्या है, उसके पीछे लॉजिक क्या है. तीसरी चीज़, ट्री कितनी किस्म के होते हैं. व्हेन ट्री इज ड्रॉन, व्हाट डज दैट ट्री एक्सप्लेन टू यू, हाउ डू यू एक्सप्लेन दैट टू ट्री टू द अदर्स, हाउ यू इन्फर, व्हाट इज दैट ट्री ट्रेलिंग टू यू, राइट. तो ये तीन चीज़ें हैं जिसको हमने समझना है कि इसके पीछे लॉजिक क्या है, इसके पीछे प्रिंसिपल क्या है. ठीक है, तो वन बाय वन हम इसको डिस्कस करेंगे. कुछ चीज़ें मैं आपको आज बताऊंगा, कुछ डेटा के बारे में हम अगले लेक्चर्स में बात करेंगे. ठीक है, ओके. तो कुछ उससे पहले कि हम इसकी ये सारी चीज़ों को देखें, हमें कुछ बेसिक चीज़ों को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, बेसिक प्रिंसिपल्स को, आई मीन रिलेटेड टू द ट्री. और फिर हम जो ट्री बिल्डिंग टूल्स हैं उसकी तरफ जाएंगे, और फिर डेटा की तरफ जाएंगे. ठीक है, ओके. क्योंकि ये पहले समझना ज़रूरी है, बाद में फिर उसकी तरफ जाएंगे. तो दैट वाई आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद दिस पार्ट फर्स्ट. तो फाइलोजेनेटिक ट्री, जैसा कि आप इस स्लाइड में देख रहे हैं कि हम ट्री बिल्ड करना चाहते हैं. ट्री क्या है, आपको पता है, ट्री एक रिलेशनशिप शो करता है, राइट. तो इट, तो ये एक डायग्राम होती है, मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ डायग्राम. एक ब्रांच पहले भी देखा होगा जो हमें रिलेशनशिप बताता है एवोल्यूशनरी, क्योंकि हम इस वक्त
मॉलिक्यूलर एवोल्यूशन के कोर्स में हम ट्री को बात करें ट्री की, तो हमारा फोकस मेनली एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप होगा, ठीक है। तो एवोल्यूशन रिलेशनशिप बिटवीन टैक्सा, आपको बताया था मैंने कि टैक्सा या टैक्सोन हम एक क्लासिफाइड ग्रुप को कहते हैं, राइट। वो ग्रुप कोई भी हो सकता है स्पीशीज, इट डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ को आपस में कंपेयर करें। तो जिन चीज़ों को आप, जिस क्लासिफिकेशन लेवल को आप कंपेयर कर रहे होंगे, उसी को हम कहेंगे कि ये टैक्साज हैं। तो टैक्साज जो हैं वो जीन्स भी हो सकते हैं, वो स्पीशीज भी हो सकती हैं, वो जीनरा भी हो सकते हैं, वो फैमिली कोई भी हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा करेक्टर रेट, करेक्टर और रेट एनालिसिस, तो जो म्यूटेशन आ रही होती हैं ओवर टाइम, उनका जो रेट होता है कि वो किस तरह से हुआ, डिफरेंट जो ट्रेट्स ऑफ इंटरेस्ट हैं जिन दो स्पीशीज़ को आप कंपेयर कर रहे हैं उनके बीच में, वो कैसे डेवलप हुए, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैं याद दिलाना चाहता हूँ, जो आपने मोलेकुलर बायोलॉजी के और सेल बायोलॉजी के कोर्सेज में पीछे सीखा होगा आई होप। उसमें जिस क्लास को मैंने सेल बायोलॉजी पढ़ाई थी, तलहा वाली क्लास को, आई रिमेंबर दी तलहा फ्रॉम दैट क्लास, तो उसमें हमने देखा कि हाउ द फर्स्ट सेल वॉज इवॉल्व्ड एंड देर वॉज अ लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर। इस कोर्स में भी आपको मैंने बताया कि देर वॉज अ लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर जिससे सभी दूसरी लाइफ इवॉल्व हुई हैं। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा इमेजिन करने की ज़रूरत है। देखें, जो हमारे लास्ट यूनिवर्सल कॉमन इंसेस्टर था, मींस ऑल लाइफ के जो कॉमन इंसेस्टर थे, उनके पास कुछ जीन्स थे, ठीक है। ओवर थाउजेंड एंड थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स उन जीन्स के अंदर म्यूटेशंस आई, ठीक है। अब उनकी आपने पीछे स्पीसीएशन का प्रोसेस पढ़ा है, वो जो स्पीसीएशन का प्रोसेस है वो मैंने आपको किस लिए पढ़ाया था, ताकि आपको ये चीज़ें समझ आ सकें। अब स्पीसीएशन के प्रोसेस में आपको बताया था कि होता कैसे है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर एक ग्रुप एक जगह पर एक स्पीशी रह रही है, अब इस वक्त वो स्पीशी कौन सी है, वो लास्ट यूनिवर्सल कॉमन इंसेस्टर को हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि वो एक ही स्पीशी थी उस वक्त। अब उस स्पीशी की जब पॉपुलेशन बढ़ती है, तो उनमें आपको पता है कि स्पीसीएशन होती है, मींस दे आर डिवाइडेड इनटू डिफरेंट ग्रुप्स, दे माइग्रेट इनटू डिफरेंट प्लेसेस और दे चेंज देयर बिहेवियर, देयर फूड हैबिट्स, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो हमने पढ़े थे, जिसकी वजह से वो एक दूसरे से रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट होते जाते हैं छोटे छोटे ग्रुप्स, राइट, जब उनकी पॉपुलेशन बढ़ती है। अब जब ऐसा होता है, तो उनके बीच में इस दौरान जो म्यूटेशन है नेचुरली, वो तो होनी ही होनी है। आपको पता है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के कोर्स में आपने पढ़ा था कि म्यूटेशन होगी ही होगी। रेप्लिकेशन, जब सेल डिवाइड होते हैं एक से दूसरे में जाते हैं, तो उनका जब जीनोम डुप्लीकेट होता है, तो उस वक्त उनके अंदर रेप्लिकेशन के दौरान एरर्स आ जाते हैं, मिस्टेक्स आ जाती हैं, जिसकी वजह से न्यू न्यूक्लियोटाइड्स इनकॉर्पोरेट हो जाते हैं उनकी जीनोम के अंदर, जो पिछले में डिफरेंट होते हैं। तो ह्यूमन की अगर हम बात करें, तो हमारे अंदर वो जो म्यूटेशन रेट है वो ये है कि हमारे एवरी 10,000, हमारे पास जो बिलियंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स हैं हमारे जीनोम के ऊपर, जब एक सेल डिवाइड होता है, तो नेक्स्ट सेल की, जो सेल की नेक्स्ट जनरेशन होती है, उसमें एवरी 10,000 में एक नया न्यूक्लियोटाइड लगता है, ठीक है। तो इससे जो है ना, वो न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म पैदा होता है। तो हम जो, इसलिए हम हर बंदा का जो है वो दूसरे से डिफरेंट है, हमारे अंदर न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म है, ओके। तो आई वॉज टॉकिंग अबाउट दैट स्पीशी जो अर्थ के ऊपर लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर थी, तो उसके अंदर वो जो जीन्स थे, वही जीन्स आगे दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म में आज तक पहुँचे हैं, और वो फिर आगे मॉडिफाई होते रहे। अब वो जो स्पीशीज थी, पहले थोड़ी थोड़ी आपस में रिप्रोडक्टिव आइसोलेट हुई होंगी, उसके बाद फिर उनमें से कुछ जो हैं वो डिफरेंट, आई मीन एंटायरली डिफरेंट इन्वायरमेंट्स और क्लाइमेट्स में चली गई होंगी, जिससे उनके अंदर बहुत डिफरेंट किस्म की जो म्यूटेशंस हैं वो सेलेक्ट हुई होंगी। एक बात यहाँ पे समझने की ज़रूरत है, हमने आपको पीछे भी बताया था पिछले लेक्चर्स में, कि एवोल्यूशनर जो म्यूटेशंस हैं, जो एवोल्यूशन कॉज करती हैं, वो गोल ओरिएंटेड नहीं होती, उनका कोई पर्पस नहीं होता, वो जस्ट रैंडमली होती हैं। और जब वो होती हैं, तो उसके बाद उस इन्वायरमेंट में उनमें से जो सूट करता है वो सेलेक्ट हो जाता है, जो सूट नहीं कर रहा होता वो मर जाता है। मैंने आपको डायबिटीज़ की एग्जाम्पल दी थी कि इस वक्त दुनिया की अगर सभी लोग डायबिटिक हों, तो डायबिटिक होना नॉर्मल होगा, और अगर कोई ऐसा बंदा पैदा होता है जो इंसुलिन प्रोड्यूस कर रहा है, और इंसुलिन उस लेवल पे प्रोड्यूस कर रहा है जिस लेवल पे आज हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो वो मर जाएगा। क्यों मर जाएगा भला? क्योंकि अगर सब लोग स्टैंडर्ड जो नॉर्मल फूड है वो खाकर जिंदा हैं, और वो सारे डायबिटिक हैं, तो जैस जो दूसरा बंदा होगा वो उस फूड को खा के जिंदा नहीं रह सकेगा, ठीक है। और आप यूँ समझ लीजिए कि जो ऐसी तमाम फूड जिनके अंदर शुगर्स हैं, हम उसको टॉक्सिक कहेंगे,
हम कहेंगे ये टॉक्सिक फूड है फॉर द ह्यूमन। इफ़ वी ऑल आर डायबिटिक, तो कोई भी बंदा शुगर्स ग्लूकोज वाली फूड नहीं खाएगा, वी विल बी ईटिंग प्रोटीन्स और लिपिड्स एंड अदर सोर्सेज, बट वी वॉन्ट बी ईटिंग शुगर्स। ठीक है, आई मीन इट्स जस्ट एन एग्जाम्पल, तो इट्स नॉट गोल ओरिएंटेड। इसी तरह से ये जो रैंडम म्यूटेशन हमारे अंदर हो रही हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे कैंसर हो रहा है, कैंसर का होना एक फेल्ड एवोल्यूशनरी अटेम्प्ट है। ठीक है, कि हमारे ग्रोथ रिलेटेड जो जीन्स हैं उनके अंदर म्यूटेशन आ जाती हैं। ओके, अब वो जो म्यूटेशन हो रही थी उस स्पीसी के अंदर, वो उन जीन्स के अंदर एक्यूमुलेट होती जाती हैं ओवर अराउंड बिलियन ईयर्स, दे हैव बीन एक्यूमुलेटिंग इन डिफरेंट ग्रुप्स। ओके, तो वो जीन्स जो पीछे से आ रहे हैं उनका हमारे साथ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप है। ठीक है, तो जब हम फाइलोजेनेटिक एनालिसिस करते हैं बेस्ड ऑन डीएनए सीक्वेंस और प्रोटीन सीक्वेंस, जिसको हम मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स कहते हैं, तो वो जो डीएनए और प्रोटीन सीक्वेंस हैं उनके अंदर जो डिफरेंसेस हैं, जो जब कंपैरेटिव एनालिसिस हमें पता चलते हैं, तो वो हमें एवोल्यूशनरी स्टोरी बताते हैं। ठीक है, तो इससे हमें रेट ऑफ म्यूटेशन भी पता चलता है। राइट, आई होप यू अंडरस्टूड। ओके, अब ये एक ट्री है आपके सामने, हम अगर किसी को कन्फ्यूजन है, ही और शी कैन डिस्कस विद मी लेटर। ओके, तो ये कॉमन फाइलोजेनेटिक ट्री आपके सामने इस वक्त आप देख रहे हैं। हमें इस ट्री को पहले समझना है, ट्री का ये क्या बताता है हमें। ये एक शेप ट्री की ये है, एक मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। उस शेप से आपने नहीं कहना कि ये फ्लां टाइप का ट्री है। ठीक है, हमें कोई भी शेप हो सकती है, शेप डजंट मैटर। ओके, तो इसमें हम अगर हम लेफ्ट साइड से शुरू करें, आपके मेरे लेफ्ट से, तो जो सबसे पहला नोड है जो ब्लू आपको नज़र आ रहा है, एक सर्कल, तो ब्लैक सर्कल है फिल्ड विद ब्लू कलर, तो इसमें इसको हमने लिखा हुआ कि इंसेस्ट्रल नोड है, या हम इसको रूट ऑफ द ट्री कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखें, यानी जो वो पॉइंट है जो इंसेस्ट्रल रिलेशनशिप की शुरुआत बताता है कि कहाँ से, तो हम उसको रूट कहते हैं। राइट, रूटेड, तो ऐसे ट्री को हम रूटेड ट्री कहते हैं। तो अगर ट्री के ऊपर रूट ना हो तो ऐसे ट्री को हम अनरूटेड ट्री कहते हैं। और इसका क्या मतलब है, अनरूटेड ट्री का क्या मतलब है? इसका मतलब कि वो ट्री, ये जो आगे वाले पॉइंट्स हैं जो ए बी सी डी ई लिखा हुआ है, ये वो डिफरेंट टैक्सा हैं जिनको हम आपस में कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, ये डिफरेंट जीन्स भी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, ये हेमोग्लोबिन का जीन हो सकता है जो हमने पांच डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के अंदर जिनको कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो ये कोई स्पीशीज हो सकती हैं जिनका कोई और ट्रेट हम आपस में, कोई भी ट्रेट हो सकता है, और ये आप जीनस भी हो सकते हैं पांच जिनको हम आपस में कंपेयर कर रहे हों। ठीक है, तो हम उसको इसलिए कह देते हैं कि टैक्सा मतलब कोई भी ग्रुप्स हैं ये। ठीक है, तो जो कंपेयर हो रहे हैं ये ग्रुप्स, अगर इस ट्री का पीछे इंसेस्ट्रल नोड या रूट है, इफ दिस ट्री इज रूटेड, तो इसका मतलब है वो बता रहा है कि इनका पीछे इंसेस्टर किधर है, कौन है। और अगर रूट नहीं है तो वो पीछे फिर इंसेस्टर की इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा। ठीक है, इसलिए रूट का होना ट्री का, आई मीन देर आर रूटेड ट्रीज एंड देर आर अनरूटेड ट्री। तो अनरूटेड ट्री हमें रिलेशनशिप जरूर बताता है डिफरेंट ऑर्गन के बीच, लेकिन उनके पीछे इंसेस्टर की इंफॉर्मेशन नहीं देता। लेकिन अगर रूटेड ट्री होगा तो वो पीछे इंसेस्टर इंफॉर्मेशन देता है। इट मीन्स रूटेड ट्री इज मोर, आई मीन इट्स बेटर देन द अनरूटेड ट्री, स्पेशली फॉर द एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट, बिकॉज वी वॉन्ट टू नो द इंसेस्टर, वी वॉन्ट टू नो द इंसेस्टर रिलेशनशिप बिटवीन द करंट स्पीशीज एंड द डेड वंस। ठीक है, तो इसलिए हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो जो दूसरे आपको हॉलो सर्कल्स आपको बीच में नज़र आ रहे हैं, इनको हम कहते हैं ब्रांचेस, या हम इनको कहते हैं, इनको कहते हैं इंटरनल नोड्स, इंटरनल नोड्स। तो ये इंटरनल नोड एंड इंसेस्ट्रल नोड आर कनेक्टेड थ्रू ब्रांचेस। और फिर जो इंटरनल नोड्स हैं, इंटरनल नोड्स ये इस वक्त तीन है, ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक है, तो इस उनके आगे जो ब्लैक सर्कल आप देख रहे हैं, डॉट्स जो हैं, वो उनको हम कहते हैं टर्मिनल नोड्स। तो वो टैक्सा हैं जो कंपेयर हो रहे हैं। ठीक है, ओके, नोड हमें क्या बताता है? हर नोड हमें एक एवोल्यूशनरी इवेंट की इंफॉर्मेशन देता है। अब एवोल्यूशनरी इवेंट क्या है? एवोल्यूशनरी इवेंट जो है वो, जैसे मैं बता रहा था कि पीछे उनके अंदर म्यूटेशंस होती हैं और फिर वो सेलेक्ट हो जाते हैं, देन दे, वो जो फैक्टर्स हैं, मतलब पहले रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट होते हैं, फिर उनके अंदर म्यूटेशन जमा हो जाना शुरू हो जाती हैं। हमें रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन में हमने आपको बताया था कि एक फैक्टर है जो स्पीसिएशन करता है, देर आर अदर फैक्टर्स टू, हमने पढ़े थे जैसे पॉलीप्लाइडी जो है। ठीक है, तो अब वो जब उनके अंदर हो जाता है वो, आई मीन डिफरेंट हो जाते हैं वो,
तो उनके बीच फिर वो एक्यूमुलेशन होती रहती हैं, तो हाँ पूरे डिफरेंट स्पीशीज बन जाती हैं और फिर वो एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड नहीं कर सकते। तो स्पीशी की जो बायोलॉजिकल डेफिनेशन है वो यही है कि जब इंटरब्रीड नहीं कर सकते तो फिर वो स्पीशी होते हैं, ठीक है। तो इस पर तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, आप हमने देखा कि हम उनमें और भी चीज़ें देखते हैं, स्पेशली इनका जेनेटिक मेकअप देखते हैं, क्या इधर दे आर सेम स्पीशी और डिफरेंट स्पीशीज। तो डिफरेंट स्पीशीज होने के लिए क्या चेंज होता है एक्चुअली, अगर हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म बात करें तो जेनेटिक मेकअप, तो जेनेटिक मेकअप कैसे चेंज होता है, म्यूटेशन से। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो या मैक्रो ऑर्गेनिज्म हो, आप या मैं हो, हम सब के अंदर असल में म्यूटेशन से जो चेंजेस आती हैं वो हमें एक दूसरे से डिफरेंट करती हैं, स्लोली डिफरेंट रेसेस बना सकती हैं, और फिर वो इतने डिफरेंट हो जाते हैं कि एक दूसरे से रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते, और फिर जब रिप्रोड्यूस नहीं करते तो उनकी फिर जो म्यूटेशन होती हैं वो एक दूसरे के पास सेपरेटली एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाती हैं, और फिर वो पॉपुलेशन बढ़ती है तो दे मूव टू डिफरेंट प्लेसेस, डिफरेंट फूड हैबिट्स, डिफरेंट, फिर उनके बिहेवियर्स चेंज होते हैं, तो इससे वो ऑल टुगेदर डिफरेंट स्पीशीज बन जाती हैं स्लोली, और फिर फर्दर टाइम में आगे उनकी और स्पीसीएशन होती है, फिर उनकी हर ग्रुप की और स्पीसीएशन होती है। तो इफ़ यू एक्सटेंड दिस प्रोसेस टू 600 मिलियन ईयर्स, तो यू विल सी काउंटलेस स्पीशीज ऑफ द ऑर्गेनिज्म ऑन अर्थ, दैट्स व्हाट वी आर लुकिंग एट टुडे। ओके, तो ये ट्री है। ओके, आई होप कि आप पता चल गया ट्री। तो ये ट्री की एक और फॉर्म है, आप यहाँ पर देखें इसमें अगेन वही है कि ये टेक्सॉन, यानी वही पीछे जो हमने आपको एबीसी किए थे वही हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट नज़र आ रहा है ट्री। ओके, पिछले ट्री में भी और इस ट्री में भी आपने ये देखना है कि ये जो एबीसीडी डिफरेंट टेक्सा हैं इनके बीच में ये जो स्पेस है ना, इसका कोई मतलब नहीं है, मतलब इट डज नॉट एक्सप्लेन एनीथिंग। ये स्पेस आप ट्री की कम भी हो सकती है, फॉर एग्जाम्पल इस वक्त हमने 6 किए हैं, अगर ये 12 होते तो इनके बीच में स्पेस कम हो जाती, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, जो ऊपर से नीचे आप स्पेसेस देख रहे हैं। ओके, जो आप नीचे इसकी ट्री की जो ब्रांच, जो ये वाली आप, लेट मी शो यू, जो ये वाली आप लेंथ देख रहे हैं, इसका मतलब है, अभी इस उसमें पीछे आपको नोड नजर आ रहा था, इसमें नोड कहाँ पर है, ये इसमें इंसेस्ट्रल नोड है, ये इसमें इंटरनल नोड्स हैं, ठीक है, ये इंटरनल नोड है, ये इंटरनल नोड है, और ये टर्मिनल नोड्स हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि इनके बीच में जो ये वाली स्पेस है इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो ये वाली लेंथ है इसका मतलब हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि इसका मतलब हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो आप इस वक्त ट्री देख रहे हैं इसमें इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर हमने कोई स्केल नहीं दिया हुआ। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आप कोई मैप बनाएं, अगर आप उस मैप को छोटे पेज पे बना लेंगे और फिर उसी मैप को बड़े पेज पे बना लेंगे, तो या फिर उससे बड़े पेज पे बना लें, तो जब तक आप, ज़रूरी नहीं कि जो आपने सबसे बड़े पेज पे मैप बनाया है, मतलब अगर आप इंग्लैंड का मैप बड़े सारे पेज पे बना लें और पाकिस्तान का मैप एक छोटी सी पर्ची पे बना लें, तो पाकिस्तान इंग्लैंड से छोटा नहीं हो जाएगा। हाँ, छोटा बड़ा कब पता चलेगा, जब आप उसके ऊपर स्केल लगाएंगे कि जो आपकी जो लाइन है इसकी जो लेंथ है ये कितनी, फॉर एग्जांपल यहाँ से लेकर यहाँ तक जो लेंथ है आप फिक्स कर लेंगे कि इतनी लेंथ का क्या मतलब है, तो उसे हम कहते हैं लेजेंड। मैप के ऊपर भी वो लेजेंड दिया होता है, ठीक है, तो ट्रीज़ के ऊपर अगर वो लेजेंड दिया हुआ हो तो इसका मतलब है इस लेंथ का कोई मतलब है, अगर ना दिया हो तो इसका मतलब है इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ओके, तो जो पीछे हमने शेप देखी ये वाली, ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, और भी शेप्स हो सकती हैं, शेप से कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। ओके, समटाइम्स आई मीन इट कैन इम्प्रूव द आउटलुक एंड इट कैन एक्सप्लेन थिंग्स बेटर, बट टेक्निकली इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, अभी मैंने आपको बोला कि ये जो ट्री के ऊपर स्केल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, तो अगर हो या अगर ना हो तो उससे फिर क्या होता है, उसको समझने के लिए ज़रा यहाँ पर गौर फरमाइए। ट्री जो है आम तौर पर तीन तरह के होते हैं, एक ट्री को हम कहते हैं फाइलोग्राम, क्लैडोग्राम और डेंड्रोग्राम। तो फाइलोग्राम क्या है, फाइलोग्राम, क्लैडोग्राम, डेंड्रोग्राम तीनों ट्री होते हैं, तीनों की ब्रांचिंग ऑर्डर होती है, तीनों में नोड्स, इंटरनल नोड्स होते हैं, ठीक है, टर्मिनल नोड्स होते हैं, और वो तीनों ही ट्रीज रिलेशनशिप, जिन चीज़ों का वो ट्री, जिसकी, जिस डेटा की बुनियाद पर हमने वो ट्रीज बिल्ड किया होता है, आई मीन आइदर इट्स अ क्लैडोग्राम, फाइलोग्राम और डेंड्रोग्राम, जिस डेटा की बुनियाद पर हम वो ट्री बिल्ड करेंगे वो उनके बीच में रिलेशनशिप बताता है, ठीक है। अब ये की कॉमन चीज़ें आपको मैंने बताई, अब डिफरेंस क्या है, डिफरेंस ये है कि जो फाइलोग्राम ट्री होता है उसके ऊपर वो स्केल दिया होता है, जो मैं आपको भी बता रहा था कि ट्री के ऊपर स्केल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, अगर वो स्केल हो तो वो टाइम होता है, एक्चुअली वो जो स्केल होता है ना लेंथ का, वो उसकी मैप की तरह उसकी लेंथ नहीं बता रहा होता बल्कि वो टाइम बता रहा होता है कि ये कितना टाइम पीछे जा रहा है, राइट, तो वो मिलियन ईयर्स में हो सकता है, वो थाउजेंड ईयर्स में हो सकता है, ठीक है। तो उसको अगर वो टाइम बताया हुआ हो तो जो ब्रांच लेंथ है ट्री की, जो ब्रांच लेंथ है ये वाली,
ये फिर आपको मैसेज देगी, ओके। तो उसमें क्या होगा, अगर इसके ऊपर टाइम स्केल दिया हुआ हो तो इसका मतलब होगा कि ये वाला जो है ज़्यादा टाइम गुजरा है इनको इवॉल्व होने में, और इसको कम होने में इवॉल्व, इसका मतलब है ये पहले इवॉल्व हुए थे इनसे, ठीक है। कितना पहले इवॉल्व हुए थे वो अभी हमें नहीं पता चल रहा, पता चल रहा है कि पहले हुए थे लेकिन कितना पहले हुए थे ये नहीं पता चल रहा। तो अगर पता चल जाए कि कितना पहले हुए थे, कब इवॉल्व हुए थे, ये एवोल्यूशनरी इवेंट कब हुआ था, कितने मिलियन ईयर्स एगो हुआ था, वो टाइम फ्रेम अगर ट्री के ऊपर दिया हुआ हो तो ऐसे ट्री को हम फाइलोग्राम कहते हैं, अगर ना दिया हुआ हो तो क्लेडोग्राम कहते हैं। तो क्लेडोग्राम और फाइलोग्राम में मेन डिफरेंस किस चीज़ का, टाइम का, ठीक है। एवोल्यूशनरी हिस्ट्री, एवोल्यूशनरी इवेंट्स का टाइम स्केल, इसका डिफरेंट है। तो ये जो ट्री आप इस वक्त देख रहे हैं इट्स अ क्लेडोग्राम, ये भी क्लेडोग्राम है क्योंकि इन दोनों पे कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया हुआ। तीसरी किस्म का जो ट्री है जिसको हम डेंड्रोग्राम कहते हैं, डेंड्रोग्राम जो है वो कोई ऐसा ट्री नहीं है जिसको आप, आई मीन एज ए एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट या एज ए मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट हम यूज़ करें चीज़ों को एक्सप्लेन करें, लेकिन सम टाइम्स फॉर एग्जाम्पल जो लोग सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म या जो पॉलीमॉर्फिज्म, यानी कि पॉलीमॉर्फिज्म किस में स्टडी किया जाता है, एक ही स्पीशी में। फॉर एग्जांपल एक बंदा कॉटन में पॉलीमॉर्फिज्म स्टडी कर रहा है, उसके अंदर डिफरेंट जो जेनेटिक डिफरेंसेस हैं उनको, तो उसमें हम एक स्पीशी को दूसरे स्पीशी से कंपेयर नहीं कर रहे होते, हम उसमें एक स्पीशी का दूसरे स्पीशी से रिलेशनशिप नहीं ढूंढ रहे होते, क्योंकि उसमें एक ही स्पीशी यानी कॉटन गोसिपियम हर्सुटम जो है या होमोसेपियंस है, होमोसेपियंस के अंदर अगर आप डिफरेंसेस जानना शुरू कर दें किसी जेनेटिक मार्कर की बुनियाद पर। जेनेटिक मार्कर क्या है, मैं आपको आगे जाके एक लेक्चर में बताऊंगा। जेनेटिक मार्कर एक सिलेक्टेड सीक्वेंस होता है जिसको हम चूज़ करते हैं, उसका एक क्राइटेरिया होता है, उस क्राइटेरिया की बुनियाद पर हम उसको सेलेक्ट कर लेते हैं कि ये एक जेनेटिक मार्कर है। जेनेटिक मार्कर मीन्स कि एक डीएनए सीक्वेंस होता है, तो उस डीएनए सीक्वेंस की बुनियाद पर हम उसको कंपेयर करना शुरू कर देते हैं आपस में। तो अगर हम फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन की ही, फैसलाबाद के ही डिफरेंट जो लोग हैं या पाकिस्तानी जो हैं, इनको आपस में कंपेयर करना शुरू कर दें कि इनके जेनेटिक डिफरेंसेस क्या हैं, तो हम एवोल्यूशन स्टडी नहीं कर रहे। आई मीन हम रिलेशनशिप तो, जेनेटिक रिलेशनशिप, जेनेटिक डिफरेंसेस तो देख रहे हैं कि हम देख रहे हैं कि कौन किससे कितना क्लोजली रिलेटेड है, लेकिन हम एवोल्यूशन या इंसेस्टर रिलेशनशिप नहीं देख रहे। तो इन दैट केस डेंडोग्राम में भी सूटेबल, ठीक है, ओके। तो ये देखें इस स्लाइड में, यहाँ पर जो सबसे लेफ्ट आप ट्री देख रहे हैं, ये एक गेस व्हाट, इट्स अ फाइलोग्राम, राइट। तो इसी फाइलोग्राम जो लेफ्ट ट्री है, अगर मैं इसके ऊपर से ये डिलीट कर दूं, ये जो नीचे स्केल दिया हुआ है, तो ये ही क्लेडोग्राम बन जाएगा, ठीक है। तो ये जो सेंटर में आपको दिखाया जा रहा है इसके ऊपर, ये क्लेडोग्राम है, राइट। तो अगर इसके ऊपर टाइम स्केल दे दिया जाए कि ये कब हुआ था, तो ये ही फाइलोग्राम कहलाएगा। यानी ये क्लेडोग्राम और फाइलोग्राम कोई डिफरेंट शेप के नहीं होते, सेम शेप के हो सकते हैं। ये फाइलोग्राम इस शेप का हो सकता है और क्लेडोग्राम इस शेप का हो सकता है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया इसके अलावा और शेप्स भी हैं, रेडियल ट्रीज भी होते हैं, मैं आपको आगे जाके एक एग्जांपल और दिखाऊंगा। तो डिफरेंट शेप के हो सकते हैं, लेकिन असल चीज़ जो टेक्निकल डिफरेंस है वो ये कि इसमें अगर टाइम स्केल बताया हुआ हो ऊपर, तो हम उसे कहते हैं फाइलोग्राम, अगर टाइम स्केल ना बताया हो तो क्लेडोग्राम। अच्छा, यहाँ पर देखें, यहाँ पर एक ये एक ग्राफ है, इस ग्राफ में हमने देखा कि जो ए बी है ना, वो आपस में क्लोजली रिलेटेड हैं, यानी दो ग्रुप्स बन रहे हैं, डी ई सी डी ई एफ एक ग्रुप बना रहे हैं इस ग्राफ के अंदर, और ए बी एक और ग्रुप बना रहे हैं, तो ए बी क्लोजली रिलेटेड हैं। अब जो सी डी ई एफ हैं, इसमें ई एफ मोर क्लोजली रिलेटेड हैं सी डी से। तो अगर इसको, अगर हम एक इस ग्राफ में रिलेशनशिप इतने अच्छे से नज़र नहीं आ रहा, अगर हम इसको इस डायग्राम में कन्वर्ट कर दें जिसको हम डेंडोग्राम कहते हैं, तो ये ज़्यादा क्लोज आपको बता रहा है कि देखें ए और बी क्लोज रिलेटेड हैं और ई एफ क्लोजली रिलेटेड हैं, यहाँ पे ये थे, और फिर डी जो है वो इनसे और एफ, तो ये इनका इंसेस्टर रिलेशनशिप नहीं बता रहा कि इनमें से कौन पेरेंट है और कौन ऑफस्प्रिंग है, ये नहीं बता रहा, ये सिर्फ इनके बीच में क्लोजनेस बता रहा है, सिमिलरिटी और डिफरेंसेस बता रहा है, तो इसको हम डेंडोग्राम कहते हैं। डेंडोग्राम आर इनफॉर्मल ट्रीज, राइट, ओके। अब एक और चीज़ समझें, आमतौर पर कॉमनली हम अक्सर ये वर्ड यूज़ करते हैं फाइलोजेनेटिक एनालिसिस, हम कभी नहीं कहते क्लेडो, मैं क्लेडो एनालिसिस करने लगा हूं। You always do phylogenetic analysis. You always do the phylogenetic, construct the phylogenetic tree. यानी वो जो हम कह रहे होते हैं phylogenetic tree, वो एक general term है। तो लेकिन हम अगर उससे depend करेगा कि जो tree हमने बनाया उसमें हमारे पास time की information थी कि नहीं, time की information कैसे आती है वो, that's very difficult component. यानी different species के जो genetic base makeup की बुनियाद पर उनके अंदर similarities और डिफरेंसेस की बुनियाद पर हमारे पास जो एल्गोरिथम्स हैं जिसकी बुनियाद पर हम ट्री कंस्ट्रक्ट करते हैं,
उससे रिलेशनशिप बनाना रिलेटिवली काफ़ी इजी है, लेकिन उसमें टाइम फ्रेम को इंक्लूड करना काफ़ी मुश्किल है, और स्पेशली हमारे लिए तो बहुत ही मुश्किल है एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट के लिए, क्योंकि जिस मियाद पर टाइम का डेटा आएगा, वो टाइम का डेटा कहाँ से आता है भला? फॉसिल रैकेट से। फॉसिल रैकेट जो है उसके डिफरेंट बहुत सारे एनालिसिस हैं, रेडियो एक्टिव डेटिंग है, एब्सोल्यूट डेटिंग है जिसको हम कहते हैं, रिलेटिव डेटिंग होती है, ठीक है, तो उससे पता चलता है चीज़ें कितनी पुरानी हैं, तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड डेटा होता है पीछे जिसकी बुनियाद पर। इसके अलावा जेनेटिक डेटा भी है, हम वो भी मैं आपको बताता हूँ फॉसिल रैकेट के अलावा भी, जिसकी बुनियाद पर हम टाइम फ्रेम को इंक्लूड करते हैं, ठीक है। ओके, तो दैट्स हाउ वी कंपेयर द फाइलो। तो मैं आपको बताता था कि जनरली हम कह देते हैं कि ये फाइलोजेनेटिक ट्री है, लेकिन हो सकता है कि वो क्लेडिस्टिक्स बेस्ड ट्री हो, ठीक है, लेकिन आप उसको आई मीन यू कैन से इट कि ये फाइलोजेनेटिक एनालिसिस मैंने किया है या जो फाइलोजेनेटिक ट्री है, तो वो जनरली कहना गलत नहीं है, लेकिन यू शुड नो कि टेक्निकली फाइलोग्राम जब आप कहते हैं तो उसका क्या मतलब होता है, और फाइलोग्राम इज मोर इम्पोर्टेंट, इट इज़ मोर इन्फॉर्मेटिव फॉर एन एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट देन अ क्लेडोग्राम, ठीक है। अगर आप एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट नहीं हैं तो आपके लिए फाइलोग्राम बनाना ज़रूरी नहीं है, क्लेडोग्राम इज़ ओके, इट्स इनफ, मोस्टली हम क्लेडोग्राम ही यूज़ करते हैं, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर सॉरी मुझे आपको ये बताना था, ये जो आप देख रहे हैं 1, 2, 3 लगे हुए हैं, ये डिफरेंट क्लैड्स को शो करते हैं, बेशक ये फाइलोग्राम है, लेकिन जो फाइलोग्राम के ऊपर भी ये डिफरेंट जो ग्रुप्स आपको क्लियरली नज़र आ रहे हैं कि एक ये यहाँ से, अगर आप इसको एक सेपरेट ट्री कहें तो यहाँ पर इसको ये इंसेस्ट्रल नोड इसका बन जाएगा, यानी इसको रूट दे रहा है, रूट ये वाला इंसेस्ट्रल नोड है, ये वाला एक रूट इसको मिल गई अलग से, और ये एक अलग है, तो ये एक अलग क्लैड है। तो इस ये जो रेड में आपको नज़र आ रहा है ये क्लैड, और जो ब्लू में नज़र आ रहा है, इन दोनों का इंसेस्ट्रल नोड ये है पीछे, जो बता रहा है कि ये इनका पीछे इंसेस्टर कॉमन था। अब इसका और इसका और इसका पीछे इंसेस्ट्रल नोड नहीं है, यानी अगर हम इसको भी चाहते हैं कि पता चले इंसेस्ट्रल नोड पीछे यहाँ पर कहाँ है, तो हमें कुछ और इसके अंदर ऐड करना पड़ेगा, वो क्या है वो भी बताते हैं। तो ये जो एक डिफरेंट पूरा ग्रुप आपको नज़र आ रहा है ये वाला, इसे हम कहते हैं क्लैड, आई मीन इट इज़ अ फाइलोग्राम, लेकिन इसके ऊपर ये जो एक ब्रांचिंग ग्रुप नज़र आ रहा है इसको हम क्लैड कहते हैं। अब आप कहेंगे कि क्लैड है तो फिर ये क्लेडोग्राम हुआ, नहीं, क्लेडोग्राम और फाइलोग्राम आर सेम, दे टेल द सेम रिलेशनशिप, एक्सेप्ट कि ये टाइम नहीं बताता क्लेडोग्राम, ठीक है। तो इसमें जो है आप ये देखें, ये एक क्लैड है, क्रोकोडाइल्स एंड बर्ड्स, ठीक है, ये एक क्लैड है, ठीक है, तो ये क्लैड है, तो इसमें ये एक क्लैड है और ये एक तीसरा, तो इसके ऊपर 3 क्लैड्स हैं, राइट, ओके। तो अब आपको समय लग गया कि ट्री क्या है, मीन देयर इज एन एंसेस्ट्रल नोड, देयर आर इंटरनल नोड्स एंड देयर आर टर्मिनल नोड्स, और ये उसके ऊपर जो ये नज़र आ रहे हैं आपको, इसको हम क्लैड बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर आपको समझने की ज़रूरत है, ये इसके ऊपर आप देख रहे हैं कि ये नंबर लगा हुआ है, फॉर एग्जांपल यहाँ आई थिंक 100 लगा हुआ है, ये 91 लगा हुआ है, 80 यहाँ पर भी 100 लगा हुआ है, ये 100 लगा हुआ है, ये 100 लगा हुआ है, ठीक है। ये जो नंबर है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, नंबर ऑन दिस नोड। एक चीज़ होती है ट्री में, उसे हम कहते हैं बूटस्ट्रैप वैल्यू, बूटस्ट्रैपिंग। तो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि बूटस्ट्रैप वैल्यू क्या होती है, ये बूटस्ट्रैपिंग क्या होती है। एक्सक्यूज मी, जब हमारा क्लेडोग्राम बिल्ड हो रहा हो या फाइलोग्राम बिल्ड हो रहा हो, जब ट्री बिल्ड हो रहा होता है बेस्ड अपॉन द DNA सीक्वेंस, तो हमारे जो एल्गोरिदम हैं जो ट्री कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं, ट्री कंस्ट्रक्ट करते वक्त वो, फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि हमने 5 सीक्वेंस हैं, ABCDE, 5 सीक्वेंसेस जिनको हम कंपेयर कर रहे हैं थ्रू फाइलोजेनेटिक एनालिसिस और थ्रू यूजिंग सम टूल, वो टूल हम आगे जाके देखेंगे। अब जो ट्री बना रहा होता है वो टूल, तो वो क्या करता है, सीक्वेंस ए को बी के साथ कंपेयर करता है, ए को सी के साथ कंपेयर करता है, ए को डी के साथ कंपेयर करता है, ए को ई के साथ कंपेयर करता है, इसी तरह वो बी को भी सबके साथ कंपेयर करता है, सी को भी सबके साथ कंपेयर करता है। यानी ऐसा नहीं होता कि ए बी सी डी को आमने सामने रखा और देख लिया कि इनके अंदर सीक्वेंस में कौन से डिफरेंस है और कौन सी सिमिलरिटी, और उस बुनियाद पर ट्री कंस्ट्रक्ट कर दिया, वो ऐसा नहीं करता। वो ए को सबके साथ, बी को सबके साथ, सी को सबके साथ, डी को सबके साथ, ई को सबके साथ कंपेयर करता है, और ऐसा वो एक बार नहीं करता। वो जो टूल होता है हमारा, वो ऐसा यूजुअली आम तौर पर जब हम फाइलोजेनेटिक ट्री बनाते हैं, तो ट्री कंस्ट्रक्ट करते वक्त करने से पहले हमारा सॉफ्टवेयर जो भी हम यूज़ कर रहे होते हैं, वो हमसे पूछता है कि बूटस्ट्रैप वैल्यू कितनी है। तो आमतौर पर हम रख देते हैं 1000 बूटस्ट्रैप वैल्यू, 1000। तो 1000 बूटस्ट्रैप वैल्यू का आसान भाषा में इसका ये मतलब है कि वो हर सीक्वेंस को दूसरे के साथ 1000 टाइम्स कंपेयर करेगा, ठीक है। अब जब वो 1000 टाइम कंपेयर करेगा, फॉर एग्जाम्पल उसने ए को, अगर आप इस ट्री को देखें, ये वाला जो है,
तो उसने इन जब इस सीक्वेंस को जो सबसे ऊपर है उसने इस सब के साथ उसको कंपेयर किया था, लेकिन जब उसने 1000 बार कंपेयर किया इस सीक्वेंस को सबके साथ, तो जब इसके साथ जब कंपेयर किया 1000 बार कंपैरिजन में ये दोनों सीक्वेंस यहीं पर आए, यहीं से मुराद मीन्स कि दे वर फाउंड क्लोज रिलेटेड। 1000 टाइम कंपेयर किया तो 1000 टाइम्स ही दे वर फाउंड क्लोज रिलेटेड, तो इसलिए इसकी बूटस्ट्रैपिंग वैल्यू यहाँ पर 100% शो हो रही है। जो अगर हंड्रेड्स में दी हुई हो 100 और बिलो 100 तो ये परसेंट में होती है, इस वक्त ये 100% 91% इस तरह शो हो रही है। इसके अलावा ये बड़े नंबर्स में भी शो हो सकती है, यानी यहाँ 100 की जगह 1000 भी हो सकता है और 91 की जगह 910 हो सकता है। इसके अलावा ये डेसिमल में भी शो हो सकता है, मसलन जो 100 है ये 0.1 हो सकता है, और नहीं 0.1 नहीं पूरा 1 हो सकता है, पूरा 100 इज पूरा 1, आई एम सॉरी डिलीट दैट 1 ओके, और जो 91 है वो 0.91 हो सकता है, ठीक है। अगर कहीं पर 85 आपको नज़र आ रहा है तो वो 0.85 हो सकता है। तो ये तीन तरीकों से हम ये शो करते हैं, ये बूटस्ट्रैपिंग वैल्यू, ये जो नोड्स के ऊपर नंबर आप देख रहे हैं, ठीक है ओके। तो अब आसान भाषा में मैंने आपको बताया एल्गोरिदम के अंदर सीक्वेंस जो है वो 1000 टाइम्स कंपेयर होते हैं। अगर आप 10,000 दे देंगे ना बूटस्ट्रैप वैल्यू तो वो 10,000 दफ़ा कंपेयर होगा, अगर आप 500 देंगे तो 500 टाइम्स आपस में, तो 1000 टाइम्स हम यूजली देते हैं। बूटस्ट्रैप वैल्यू इज 1000 इज वेरी कॉमनली स्टैंडर्ड यूज, ठीक है। अब वो आपस में कंपेयर करके कहता है कि 1000 बार मैंने इस सीक्वेंस को सबके साथ कंपेयर किया है, आपस में सभी सीक्वेंस 1000 बार कंपेयर हुए हैं, और उसके बाद जाके ये जो दो सीक्वेंस हैं 1000 बार जब कंपैरिजन किया गया तो ये यहीं पर क्लोज रिलेटेड, तो इसलिए उसकी वैल्यू आ रही है 100। अब कहीं पर आप वैल्यू देख रहे हैं 85, 85 का मतलब है कि आउट ऑफ 1000 850 टाइम्स दीज सीक्वेंस वर लोकेटेड एट दिस पॉइंट, मींस दे वर फाउंड क्लोज रिलेटेड एट दिस स्टेज, लेकिन 15 टाइम्स ऐसा हुआ, यानी 850 है ना, 850 में से 150 टाइम्स ऐसा हुआ कि ये सीक्वेंस किसी और के साथ क्लोजली रिलेटेड शो हो रहे थे, लेकिन ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड किसके साथ हुआ, जिसके साथ 850 दफ़ा वो शो हुआ। इट मीन्स तो इज दैट्स हाउ आई मीन दिस बूटस्ट्रैपिंग इज एडेड इन द एनालिसिस वे टू एनहेंस द ऑथेंटिसिटी रिलायबिलिटी ऑफ द फाइलोजेनेटिक एनालिसिस, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं बूटस्ट्रैपिंग वैल्यू, एंड ये होते हैं हमारे फाइलोग्राम, क्लैडोग्राम और डेंड्रोग्राम। ओके, तो यहाँ पर हम रुकते हैं, तो इसके बाद अगले लेक्चर में फिर मिलते हैं इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज फील फ्री टू आस्क। If you feel shy sending that question in the group, you can send me separately, ठीक है। और दूसरी बात ये मैं कहना चाहता हूँ कि sometimes कुछ mistakes हो जाती हैं बोलने में, उसके लिए जो है हम माजरत ख्वाह हैं, क्योंकि मैं recording बार बार नहीं करना चाहता। और तीसरी चीज़ ये कि अपना ख्याल रखें हैं गले ना मिले और हाथ ना मिलाएं और all that precautions, you know. Okay, good luck. Thank you very much.